कैसी है लड़की दिखने में? मस्त है ना? अरे मस्त तो है, लेकिन ये कुछ बोलती क्यों नहीं? मेरा नाम बुलडोजर है, मुझे अमीर लड़के पसंद है। क्या आप अमीर हो? ओए मैं अमीर नहीं हूँ, मैं तो भिखारी की औलाद हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, जा रहा हूँ मैं। ओए मोटे रुक जा यार, बुलडोजर मैं तुझसे बाद में मिलूंगी। ठीक है चंपा। ओए मोटे रुक, अबे साले तो पागल है क्या? मेरे पैसे खत्म हो जाएंगे इसको खाना खिलाते खिलाते। अबे क्या बोल रहा है? सही बोल रहा हूँ, कोई दूसरी लड़की है तो बता। चल ठीक है फिर आजा। मोटे चल इसको देख के बता कैसी है। अरे वाह चंपा, तूने तो दिल खुश कर दिया। तुम क्या काम करती हो? मैं तो बुलडोजर के यहाँ काम करती हूँ। ओए मैं जा रहा हूँ यहाँ से। अरे मोटे रुक। क्या रे मोटे, अब तू मुझसे शादी करेगा? थोपड़ा देखा अपना? अबे हीरो जैसा तो दिखता हूँ मैं। हीरो जैसा? साले हिप्पो की प्रजाति के, निकल ले यहाँ से। अबे प्लीज यार। अबे भिखारी की औलाद, उसको क्या प्लीज बोल रहा है? तेरी शादी नहीं होगी इस जन्म में। ओए मैं अपनी शादी अपने आप कर लूंगा।